कथी पड़ल यौ कोतरी कोतरी हमरे बुआरी पड़ल सियाराम के पिठी सोच कर देन छै के सब छल मारल बता ना देखिए रे पंकजो के नाम आवे कोन से पंकज जीरा से कभी हाथ जबरदस्ती कोन सियाराम दुकानदार रो एक मार मारल पंकज है कैसे के मारल दिन के तो हां कथि बेटा कथि 12-1 बजे दारू पी के गेले भोजन लगते तू दुकानी कर बुरका बुआरी जेना के बेटा छले दिन में तो चली दुकानी पर बुआरी और उते के एकदम चल बता हां हम तो हमरा कोई और दुकान में नहीं ये हम लोग के बांध बता रहा हूं कैसे चिपका वो नहीं दा हां बड़का बुआरी वो छले त तो हम गेली गार मार के बांध दल के हमें सब ये आसान हां बेटो पुगले ताकि हमने तू मतलब 50 साल से हमको गार चली लो ना अगर बोलो करे खड़ी भाई नहीं से दारू पछा जा भी बोलो कने का करबट कटा लोग में रोक सब लगे मारे अब मछमारा पार्टी सब अपलोड भा जते तू देखी ना ताना कौन दुगा ये हां लदा का जोन दो करा कते भाग फोन कर दे चला दुकान बंद करने छले आ छले अति पेपर गर्मी छले कते हेलो तो पेपर त में बैठल छले हां दुकान बंद कर कहे केहन छै मादर चो सब दुकानदार सार हां दादू हमर दादू कथि पैसा देबे न करबे सुन ललके घर में त माछ मारै छी बंसी में त एक चप्पल धा दलके कनी गरम में हैं गरम में एक चप्पल धा दलके अब छले 3-4 आदमी तू मानती हो मानता है मोटरसाइकिल क्या नाम बोलता हूं अति वाला ई छोरे तेतर गाछ बेली का हां कैसे पेट तो फड़ दल के पूरे पीठी तो कहे तो 3-4 आदमी चलो ना ये सगरे कते के मार दे अब बलगर तो बलगर है मैं ला सगरे 4 आदमी रहते तो करो सब 4 आदमी चले सब क्या बोल करिए नहीं 36 लेने आना रे इसे ना हां एकदम असले रे 36 रे असले या त 40 आबै छ त कथि कर देना हमरा खल के चलो तो बोल के खन्ता में आबै छ त बड़ी मोगिया माछ और तोर खन्ता है मोगिया माछ नहीं छ दाना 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 टाइम पर लगना का मार रोज दाना है और बड़ी छोटन यार अरे देख अगर बड़ी छोटे यार 55 मुंह में देखै छै इसे ना हां एकदम कैसे लगना के मारने से बहुत निकाल नंबर का बन हां नंबर का बन एक आधा बन से चुके भाई माछों में लात जाती है ये नहीं देखने चल गया ना लगना कैसे मारने से मुंह काट पर जय में लगा था बोर सब बोर लगा कन के बंद से दो ज्यादा से बड़ी माछ कर कन के बस दू से तो ले जा घर पर कल वाले बात मारो ना ये ले वाले की ले हाथ ये तो यार गया तो कमाल से छा के यार का के यहां से की तब छोड़ तो का के तक कितना किलो पाओ जो साफ जितना बाया तो चिकर पर जोर गाछा आगे से काई कतो करबी त पकनी पैसा धा ताने के हम क्या वर्षा गाड़ी से चापले छु मुनीसा तो हम ताने से बड़का बड़का और कतक बिल छ माछ न एट अरे दिया तू तो एकदम मत भाग छा के नहीं तू बैठा दिया 12-1 बजे तक होता नहीं का का आवे छे हां अनहार के तो तू त कान से लगाई बोर त भोरे त भा तू यहां मेरो माछ का मारबे
ये तो लगा जो ओरिजिनल ले बड़का माछ बड़का बुआ तावी चाइटा अब पंकज भाई एकटा में झूले छी बक्सर हमरा बन से मारा के रो मुहे में झुके छी माछ तनिया में झूले तो तू माछ कता राखाबै चिरु लका में लोकाबे तारी कता रे से चालती छी ये थारी में के लखा में दो बुट जाओ तू गए दोस्त ने और वीडियो चाल नहीं गया हां रोज दीवा वहां कहां फोन लगे भैया दीवा करते एकदम देख सके तब ने देखियो कुत्ता सब देख कहां दीवा अरे सार पगला ई कथि ये सट हाँ हाँ बुआरी ये पूरे दुकान में काम मार 10 सवा का खाना धारे से देखना हम तो ला लाने हम ला लगे बप्पे ले छिरा या तो एकटा डालेगा हम लोग हाँ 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 बाप रो बाप छड़वा छोड़ दे जो राख बगिरो रहबे केना मुड़ गेल त हट देखिए रा बवन शेर ने बहे त ने बजाय छ बहे छ देख के बेरी अच्छा देखै छु अरे देख एही बजलियो अंकल खिसिया तो मोरा को रु दो दारू पिया त बेकला ए कोमल ये लोग है फेंक दवा कोमल मार दे तो लोग निकाल दे वाह मार दे हेलो हेलो हां केतर गाछ लगलिए लिए ले वो त अना ताक रोड दिशा अब हाथ में 1 किलो बना तो ले लेते दे दे छोरा में क्या तो दादी ने कोना में जीते दे दादी ने तो सीधा गल तो ने जीते मत सिल्वर बिगर नहीं छी करे त बड़ डर लगटा नहीं हुआ छी क्या ने क्या कियो एक ले बड़ा बेटा पर